21 September, National Day of Peace, which is all over the world, United Nations. I, as an international peace of UPF, Emulation Office at United Plaza, New York, one of peace embassies all over. UPF is doing the service of peace in association with nations, like we work in support of United Nations all over the world. So, occasion of United Nations peace, we do conduct World Peace Day. We conduct this event because we bring the awareness among people, society. We want to message that peace, the need of we the peace, we all live in the peace. That is the intention. With that intention only, request to the government for supporting us for this event happen. So I really appreciate the support of the Telangana State Government, Telangana State Police, especially the Regional Commissioner of Peace, Hyderabad Commissioner S.V. Sajinarji, and today two gentlemen, very high profile persons, one from Police Department, he is the Deputy Inspector General of Police, who has taken the as International Ambassador by UPF. One more gentleman, Dr. Tripathi Devaya, is American, who has done a lot of services to humanity. He has been honored as a peace, and from World Mission also, our good friends have on peace, the head of the mission and Deputy Mission. So, ultimately, I want to address through the of media to the society of we need to bring the awareness. Jaise ki saans ko zaruri hai. समाज में पीस की उतनी जरूरत है। अगर पीस तो हम लोग यूं जी नहीं सकते, अच्छी तरक्की कर सकते, नहीं बना सकता। इसी ख्वाहिश के इसी चीज को रखते हुए 6 सालों से प्रोग्राम आ रहे हैं। तो इट इज ऑल फेलो पीपल्स इन द एसोसिएशन विद द सपोर्ट ऑफ आवर गवर्नमेंट, स्टेट पुलिस डिपार्टमेंट एंड ऑल ऑफ मी, आई वांट टू थैंक देम ऑल, टू ऑल थैंक यू मीडिया एंड थैंक यू मिस्टर एंड ऑल मीडिया फॉर योर पेशेंस एंड आवर दे ऑल केम एंड आई वांट टू थैंक यू एवरीवन। सो थैंक्स वंस अगेन, आई एम डन। द वर्ल्ड पीस डे ऑन 24th September. Today we have assembled over here along with Ambassador Nazib and my Mrs. Srimati Vasavi, Joint Commissioner, and I am Srinivas, DIG of Telangana Police. Here today it's a very good day. During this pandemic, the humanity has understood what is required for the people of the world. It's not the buildings, it's not the bridges, it's not the invisible virus is making us to run like anything and hide in our houses. So we have to understand what actually nature is and what the nature is teaching, and we have to understand the peace living with a neighbor and peace living with all the people, where all the people and the creations of the nature. Thank you very much. I am very much delighted to be here on this occasion of the day, that is World Peace Day, because really in this corona situation, this pandemic situation, all we learnt is what is exactly required is a minimum living, what really we want. In the lockdown period, we all gone through, and we required what? The minimum living, nothing more is required. That humanity, peace, ecstasy, love, compassion, and all this needed for the human beings. Human beings are all equal. That is the lesson that corona has teached us. So let us all live in peace. Thank you for being giving this opportunity to me. Thank you. Jai Hind Sathiyo, Assalamu Alaikum, Namaste, Adab, Sat Sri Akal. My Muhammad Abdul Wahid, founder and president of Sunshine Foundation from Telangana. Aaj वर्ल्ड पीस डे के मौके पर मैं सबसे पहले मिस्टर नजीब सर का तहे दिल से शुक्रगुजार हूं, जिन्होंने आज इस महफिल को जो है हम सब में के लेकर हम सब में एक पीस का एक पैगाम पहुंचाया। और वर्ल्ड पीस डे ये जो हम हर साल जो यहां पर मनाते हैं, मैं समझता हूं हर इंसान को जो है इसके लिए वर्कआउट करना है, क्योंकि हम अगर सुकून से और एक रिस्पेक्ट के साथ और हमारे दिल में अगर देश के लिए या वर्ल्ड के लिए हर चीज़ के लिए रेस्पेक्ट होनी चाहिए, तभी जाकर जो है हमारा देश हो या हमारे पूरे वर्ल्ड में हो, हम एक पीस एनवायरनमेंट जो है स्प्रेड कर पाएंगे। देखिए, सबसे पहली चीज़ तो ये है कि हमको ये सोचना चाहिए कि बिफोर बिकमिंग हिंदू अ मुस्लिम अ सिख अ क्रिश्चियन, लेट्स बिकम ए ह्यूमन एंड इंडियन फर्स्ट। क्योंकि हम पहले इंसानियत के लिए अगर हम कुछ करेंगे, तभी हम एक सच्चे देशभक्त कहलाएंगे और एक पीस एनवायरनमेंट भी जो है हम बना पाएंगे।
अपने लिए जिए तो क्या जिए, तो जिए दिल ज़माने के लिए, और ज़माने के जीने वाला इंसान ही जो है पीस एनवायरनमेंट पैदा करता है। और इसी चीज़ को लेते हुए मैं मिस्टर नजीब सर का जो है तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ, जिन्होंने पीस एनवायरनमेंट को स्प्रेड करने के लिए इतना बेहतरीन कदम उठाया। और हम भी जो है आगे भी जो है ऐसे ही एनवायरनमेंट को जो है फैलाते रहेंगे, और पीस एंड एनवायरनमेंट हमारे देश को जो है एक रिस्पेक्टफुल कंट्री बनाने में हम पूरे यूथ का जो है बहुत अच्छी तरीके से योगदान रहेगा। जय हिंद, जय भारत। मेरा नाम अतीक सिद्दीकी है, मैं इंडिया अरब फ्रेंडशिप फाउंडेशन का सेक्रेटरी जनरल हूँ। आज का जो उनवान है पीस एक ऐसी चीज़ है कि पीस के बगैर दुनिया नहीं है। आज वो अमन के लिए हमारे दोस्त मिस्टर नजीब ने जो वर्ल्ड पीस डे ऑर्गेनाइज़ किया है, मैं उनको दिल की गहराइयों से मुबारकबाद देता हूँ और पूरी तवक्को करता हूँ कि सारे लोग इनके साथ एकजहती के साथ आगे बढ़ेंगे और के लिए एक कम्युनिटी के लिए एक सारे वर्ल्ड को पीस इनिशिएटिव को लेके आगे बढ़ना है। और उसी लिए तरक्की हो सकती है अगर हम इनिशिएटिव पीस का लिए, पीस के ही माध्यम से हम आगे बढ़ सकते हैं। पीस एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट मुद्दा है और पीस के बगैर कोई चीज़ आगे नहीं बढ़ सकती अंटिल एंड अनलेस पीस ना हो। अस्सलाम वालेकुम, आई एम मिस्टर मीर अनवर मोहियुद्दीन, IRS असिस्टेंट कमिश्नर कस्टम्स। जस्ट टुडे मिस्टर नजीब सर हैज़ इन्वाइटेड मी फॉर दिस वर्ल्ड पीस डे। Mr. Najib is a very excellent personality of international caliber and he is organizing this event, and I am one among them. I thanks Mr. Najib for that. At the same time, the bottom of his heart, दिल के अंदरूनी से माशाल्लाह work hard करते हैं आपस में लोगों को मिलाने के लिए, peace के लिए। और मैं नजीब साहब को बहुत बहुत मुबारकबाद देता हूँ आज के फंक्शन के लिए, और बड़े बड़े पर्सनालिटीज़ को इन्वाइट किए हैं वो, और माशाल्लाह ये लेवल का पीस का रहेगा हर एक का उसमें अवेयरनेस लाएंगे, तो मैं समझता हूँ कि इन फ्यूचर एवरीवन विल बी इन पीस, नॉट हियर, इन ऑल ओवर द वर्ल्ड। तो आई विश हिम ऑल द बेस्ट, ऑल इज़ इन फ्यूचर एंडीवर्स। थैंक यू सो मच। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज इंटरनेशनल पीस डे है। मैं आवाम को ये मैसेज देना चाहता हूँ कि जो है इंटरनेशनल पीस जो सेलिब्रेट कर रहे हैं हम, तो पहले अमन चाहिए हर महल्ले में, हर गली में, हर घर में। जब तक जो है अपने घर में अमन न होगा, जब तक शहर में अमन न होगा, ना स्टेट में होगा, ना कंट्री में होगा। तो पहले घर में अमन रहने के लिए हमको एक अपनी लाइफ सिस्टमेटिक करना चाहिए, जिसकी वजह से घर में अमन हुआ तो हम बस्ती में अमन ला सकते हैं, उसके बाद शहर में अमन ला सकते हैं, उसके बाद में डिस्ट्रिक्ट में अमन ला सकते हैं, और स्टेट में ला सकते हैं, और इंडिया में अमन ला सकते हैं, और इंडिया को सुपर पावर बना सकते हैं। शुक्रिया, खुदा हाफिज़। आज वर्ल्ड पीस डे है तो दुनिया में शांति होनी चाहिए, हर एक इंसान सुखी होना चाहिए, हर एक इंसान के अंदर इंसानियत होनी चाहिए, और मानवता का मूल्य अपने को पता चलना चाहिए। इसलिए हम ये यूनाइटेड नेशंस वर्ल्ड पीस डे मनाते हैं। हम अच्छी तरह से इंसान जिएंगे तो हर एक इंसान ने अच्छी तरह से जीना चाहिए। ये हम जो ये पीस लाने के लिए दुनिया में हम पीस डे इंटरनेशनल डे बनाया जा रहा है हैदराबाद में कन्वर्शन सेंटर में हाईटेक सिटी के पास। मैं इस बात की मुबारकबादी देता हूँ कि जनाब नजीब साहब इतना बड़ा प्रोग्राम ऑर्गेनाइज़ करें, एक पैगाम देने के लिए, पीस का पैगाम देने के लिए, जिस पैगाम के ज़रिए से लोगों में एक अमन सुकून हो। मैं सबसे पहले मुबारकबादी देता हूं कि जिन्होंने इस प्रोग्राम को ऑर्गेनाइज़ किया, हमारे नजीब साहब और जो लोग यहां पर यहां आए, बड़े बड़े लोग इस पीस डे में ये पैगाम पेश करने के लिए आए कि हम अमन चाहते हैं। चैरिटेबल ट्रस्ट विच इज़ लोकेटेड इन सिकंदराबाद, दैट नेम इज़ कॉल्ड मर्सी इन एक्शन इन हैदराबाद। थैंक यू। वर्ल्ड पीस डे के तहत एक पैगाम देना चाह रहा हूँ कि सारी दुनिया की जितनी भी कंट्रीज़ हैं वो अहद कर ले कि हम आने वाले साल तक हम के ये पैगाम दे, ये कोशिश करें कि लोगों के दिलों में नफ़रत तमाम चीज़ बर्खास्त कर उनकी जो बेसिक इश्यूज़ है उस इशू पे काम करें,
मैं सारी दुनिया की, जितनी भी सारे दुनिया के लोग हैं, जितनी भी कंट्रीज़ हैं, मैं उनसे अपील करना चाह रहा हूँ कि जब तक पीस नहीं होगा कि किसी इंसान का भला नहीं होगा। मैं सारे ऑर्गेनाइजेशन से, तमाम लोग का शुक्रिया अदा करता हूँ कि ऐसे प्रोग्राम होना चाहिए और दुनिया को मालूम होना चाहिए कि दुनिया आज का दिन पीस के लिए क्यों, मतलब अमन के लिए आज का दिन को आज कहा गया है, इसलिए कि इससे पैगाम मिलता है कि सारी दुनिया में आइंदा आने वाले साल में कि हम इंसानों के फलाही बहबूती के लिए काम करें, सारी तंदी में मिलकर इंसानों के फलाही बहबूती के लिए काम करें। शुक्रिया। यौम अमन, जहां सारी दुनिया आज यौम अमन, एक अमन के पैगाम के लिए सारी दुनिया जो ये यौम अमन मना रही है, इसका हम सबको एक यहाँ पर साइबर टावर में आकर हम सब भी हमारी तरफ से भी एक यौम अमन का पैगाम देना चाह रहे हैं पूरी, और सुकून से रहें। बाकी तो आने जानी बाकी चीज़ें सब कुछ हैं, लेकिन हमें ख़ुद को भी एक एज ए रोल मॉडल उतरना है। इस्लाम ख़ुद भी एक अमन का पैगाम देता है, इस्लाम ख़ुद भी एक ऐसा दीन है जहाँ पर अमन से रहने की जो है इस्लाम में ख़ुद में एक मिसाल है, मिलती है हमको। तो बस हम हर कोई, चाहे इस्लाम हो या कोई भी मज़हब हो, ये नहीं कहता कि लड़ाई झगड़ा करो या कोई ऐसी चीज़ फैलाओ, लेकिन इस वक्त हम तमाम को चाहिए कि ये जो पीरियड चल रहा इसको संभालते हुए हम अपने प्यार मोहब्बत से रहते हुए रहें। और इस यौम अमन के मौके पे मैं तमाम डॉक्टर्स का या पुलिस का या तमाम उन लोगों का भी शुक्रिया अदा करना चाहूँगी जिन्होंने इस पेंडेमेटिक सिचुएशन में भी अपना फ़र्ज अदा किया। पूरे लॉकडाउन में हम और आप तमाम लोग घर पे रहे, स्पेशली मीडिया और पुलिस और डॉक्टर्स, ये सारे लोग जो फील्ड पर काम करें, इन तमाम का भी मैं शुक्रिया अदा करती हूँ। और तमाम दुनिया को मैं वर्ल्ड पीस डे की यानी कि यौम अमन की तमाम को मुबारकबाद पेश करती हूँ। शुक्रिया। माय नेम इज़ पीटर। आई एम वेरी मच हैप्पी टू बी पार्ट ऑफ दिस यूनाइटेड नेशंस पीस डे। We all know that peace is something very important in our lives. No matter what you do, our number one priority in everything we do, so as we can as well accommodate others and give ourselves a peace of mind. Thank you to Mr. Dr. M.A. Najib for inviting me to celebrate this Peace Day 2020. Thank you so much. Hello everyone. Assalamu alaikum to all. Today is World Peace Day. So peace is के माने हैं सुकून। तो इंसान की ज़िंदगी में सुकून होना ज़रूरी है, इंसान है वर्ल्ड के तमाम मालिक में सुकून होना ज़रूरी है। तो बहुत खुशी की बात है कि आज यहाँ पर एक अच्छा एम ए नजीब साहब प्रोग्राम मुनक़िद किया है, इंटरनेशनल के जो पीस एम्बेसडर हैं। तो देखिए भाई, पीस से ही हमारी सोसाइटी का नाम होता है और सोसाइटी के साथ साथ हमारा शहर और मुल्क का नाम होता है। ठीक है, जय हिंद। आज मैं अपनी जानिब से सबको इंटरनेशनल पीस डे की मुबारकबाद पेश करना चाहता हूं, और ये बहुत खुशी की बात है कि यहां पे यूपीएफ ऑर्गेनाइजेशन की जानिब से और मेरे बहुत ही करीबी दोस्त, प्यारे दोस्त जनाब एम ए नजीब साहब की जानिब से बहुत शानदार पैमाने पे पीस, इंटरनेशनल पीस डे का प्रोग्राम यहाँ पे मुनक्किद किया गया, जिसमें यहाँ पे ग्लोबल पीस एम्बेसडर को भी अपॉइंट किया गया, जिसको मैं दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ। जैसा कि हम सब जानते हैं, आज के दौर की सबसे अहम जो ज़रूरत है वो है अमन और शांति और पीस, और इसको फैलाने में जो यूपीएफ, खासतौर पे मेरे दोस्त, मेरे भाई जनाब एम ए नजीब साहब जो काम कर रहे हैं, वो बहुत ही काबिल तारीफ़ है, काबिल सताइश है। मैं दिल की गहराइयों से उनको मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ। और जो मीडिया का जो इसमें जो एक जो रोल है ख़ासतौर पे पीस को आगे बढ़ाने में, वो बहुत ही काबिल सताइश रोल है, क्योंकि मीडिया शुरू से कोई भी अच्छे काम को आगे बढ़ाने में आगे आगे रहता है। क्योंकि आज चाहे वो सोशल मीडिया हो या प्रिंट मीडिया हो या इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हो, जो काम कर रहा है ख़ास तौर को मैं जो पीस को आगे बढ़ाने का, वो बहुत बढ़िया काम है।
और यहाँ पे जितने मीडिया चैनल्स हैं मैं उनको भी दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ कि आज वो लोग यहाँ पे आए और एक इतने जो नोबल कॉज है, जो पीस का, जो अमन का, जो शांति का, उसका जो पैगाम है, उसका पैगाम आप अपने चैनल के ज़रिए हज़ारों लाखों और करोड़ों लोगों तक पहुँचाएँगे और ये जो पैगाम यहाँ से जो जाएगा बहुत ही माने रखेगा वो। और मैं फिर एक बार तमाम नाज़रीन को दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ इंटरनेशनल पीस डे की। शुक्रिया।